शिवरात्रि की कहानी, जिसे सुनने और सुनाने से शिवरात्रि व्रत का संपूर्ण फल मिलता है। यह कथा भगवान भोलेनाथ की भक्त की कहानी है। बहुत समय पहले की बात है। एक शिकारी था जिसका नाम गुरुद्रह था। वह जंगल में रहता था और शिकार करके अपना जीवन व्यतीत करता था। एक दिन वह शिकार की तलाश में जंगल के दूसरे ओर निकल गया। उसे दिन भर शिकार के लिए कुछ भी नहीं मिला, जिससे वह बहुत परेशान हो गया। शिकार का इंतजार करते करते शाम हो गई। भूख प्यास से व्याकुल सोचने लगा कि अगर आज भी शिकार नहीं मिला तो परिवार को क्या खिलाऊंगा। वह एक तालाब के पास पहुंचा, जहां एक बेल का पेड़ था। दिन भर का थका हुआ वह पेड़ पर चढ़ गया और रात भर वहीं बैठकर शिकार का इंतजार करने लगा। संयोगवश उस दिन महाशिवरात्रि थी। शिकारी को यह पता नहीं था कि आज शिवरात्रि है और भगवान भोलेनाथ को बेल का पत्ता बहुत प्रिय है। जिस वृक्ष पर बैठा है वह भगवान शिव को बहुत प्रिय है। जैसे जैसे रात बीतने लगी, शिकारी जागता रहा। बार बार पेड़ की एक एक पत्तियां तोड़कर नीचे गिराता रहा। उस बेल के नीचे एक शिवलिंग था, जिस पर वे पत्तियां गिर रही थी। रात के पहले पहर में एक हिरणी पानी पीने के लिए तालाब के किनारे आई। शिकारी ने तीर चलाने के लिए धनुष उठाया। तभी हिरणी बोली, हे शिकारी, मैं अपने बच्चों को अकेला छोड़कर नहीं मर सकती। मुझे जाने दो। मुझ पर भरोसा करो। मैं अपने बच्चों से मिलकर वापस लौट आऊंगी। शिकारी ने उस पर दया दिखाते हुए उसे जाने दिया। फिर दूसरे पहर में एक और हिरणी आई। शिकारी ने उसे भी मारने की कोशिश की, लेकिन उसने विनती की कि मेरे परिवार से मिलने दो, फिर मैं लौट आऊंगी। शिकारी ने उसे भी छोड़ दिया। रात बीतते हुए तीसरे पहर में एक हिरण आया। शिकारी ने तीर चलाने की कोशिश की, लेकिन हिरण ने कहा, अगर तुम मुझे मारोगे तो मेरी पत्नी और बच्चों का क्या होगा। मुझे उनसे मिलने दो, फिर मैं आपके पास आ जाऊंगा। शिकारी को उस पर भी दया आ गई और उसे भी जाने दिया। अंत में रात के चौथे पहर में पूरा हिरण परिवार वापस लौट आया। शिकारी ने उन्हें अपने वचन का पालन करते देखा तो उसका हृदय बदल गया। उसने अपने किए गए पापों के लिए पछताने लगा। आज के बाद शिकार ना करने का संकल्प ले लिया। उसी समय भगवान शिव जी प्रकट हुए और बोले, हे शिकारी, अनजाने में ही सही, तुमने पूरी रात उपवास रखा और बेलपत्र चढ़ाए। तुम्हारा हृदय बदल गया। यह सब शिवरात्रि के व्रत के समान है, जिससे तुम्हारे सारे पाप